खांसी दूर करने के घरेलू उपाय। खांसी बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना पीना या फिर धूल या किसी अन्य चीज़ से एलर्जी के कारण हो सकती है। आज हम आपको खांसी से बचने के आसान से उपायों के बारे में बताते हैं। पहला, सौंफ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें, जब तक पानी 1/4 न रह जाए। इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें, तुरंत फ़ायदा होगा। दूसरा, गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। तीसरा, 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। चौथा, 1 चम्मच अदरक के रस में 1/4 शहद और चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। ऐसी ही अच्छी अच्छी बातें सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।